धर्म असली में है, वो प्राचीनतम धर्म है, बहुत पुराना मजहब है। इसका एथिक्स, इसका आइडियोलॉजी, इसका जो मूल बात है वो विष्णु धरा कुटुंब कुंभ की बात करता है। वो पूरी दुनिया को वो परिवार मानता है, सबको लेकर रामचंद्र की बात करता है। लेकिन आज आप हिंदू धर्म को महदूद करना चाहते हो, हिंदू धर्म को भारत में समेट करके हिंदू धर्म को बर्बाद कर देना चाहते हो। मैं पूछना चाहता हूं, किस राम के नाम पर, पुरुषोत्तम राम के नाम पर, किस पुरुषोत्तम राम के नाम पर आप सब जानिए हो, उस आदर पुरुष, उस पूजनीय पुरुष, उस पूजनीय पुरुष जिसके नाम पर भारतीय जनता ने तुम्हें गति देने का काम किया है, उसका आदर तो ये था कि अपनी मां के गाने पर पूरा किया था कि जब तक राम वनवास किया उसके खड़ावन को उसके सिंहासन पर रखे उसको पूजा करने का काम किया। मेरे भैया उसको पूजा करने का काम किया। उस राम की आप तोहीन कर रहे हो गया हो गया। उस राम की आप आज तोहीन कर रहे हो गया। उस राम की आज तोहीन कर रहे हो। हिंदू धर्म को समेट के आज अल्लाह के देना चाहते हो। आप राम राज की बात करते हो, राम राज की आपको मालूम नहीं, राम की बात करते हो, राम के नाम पर राजनीति करते हो। राम राज का मतलब है, हमारे बाबू ने सपना देखा था राम राज ये है ऐसा राज जिसमें मनुष्य को दूर की तरफ, मनुष्य के हितों की रक्षा हो, इंसानियत की रक्षा हो। इतना ही नहीं, उस राज्य में पशु पक्षियों की हितों की भी रक्षा की जाए, जानवरों की भी रक्षा की जाए। और किसी बात करते हो, मैं पूछना चाहता हूँ बस आप लोगों को, क्योंकि हमारे बहुत सारे लोग हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ चलो भाई, देखिए हमारे आर्मी के नौजवान जिंदाबाद, जो कि हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान पूरे मुल्क की चारों तरफ से हमारी हिफाजत करता है। एक बार हमारे आर्मी भाई के लिए जोरदार तालियां है और धीरे धीरे हमको आगे बढ़ना चाहिए। हमारे आर्मी के भाईचार जिंदाबाद, आर्मी के जवान जिंदाबाद। धीरे धीरे आर्मी के जवान को चाहिए, क्योंकि वो हमारे देश की रक्षा करता है, हमारी रक्षा करता है, हमारे लिए दिन रात कार्य करते हैं, देश की सेवा पर, देश की सीमा पर हमारे कार्य करते हैं। और उनको हमारे वॉलंटियर्स 4-5 वॉलंटियर धीरे धीरे आगे बढ़ाए, आराम से आगे बढ़ाते जाए और ताली बजाते जाइए और उनका भी वीडियो लीजिए, हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और सबको जाने देते हैं। लेकिन एक बात सुनिए मोदी जी, हम सबका सम्मान करते हैं, हम अपने संविधान की सम्मान करते हैं। आप अपनी कानून को वापस लीजिए। मैं आर्मी के भी नौजवानों से कहूंगा, भाईचारे के आर्मी के नौजवानों को एक बार शानदार ताली बजाइए। देखिए मंच से जो हमारे बुजुर्ग हैं वो जाने के लिए देने कह रहे हैं, इसलिए आप मेरी बात को सुनिए। धीरे धीरे गाड़ी आगे बढ़ाइए, धीरे धीरे गाड़ी आगे बढ़ाने के सर्विस रोड को नहीं रोकेंगे, इमरजेंसी सेवा को नहीं रोकेंगे। आज तिरंगा लहरा रहे हैं, तिरंगे की शान हमारे नौजवान है, हमारे जवान है, हमारे आर्मी के जवानों से चैलेंज है। जाने दो रास्ता खाली करो, रास्ता खाली करो, जाने दो। एक
ये लोग आर्मी है ना, इन लोगों को नहीं रुकना, इन लोग कौन सा सेवा में जा रहे हैं। आर्मी वालों को नहीं रुकना चाहिए, कौन सी सेवा में जा रहा है नहीं जाना क्या पता। कौन सा सेवा में और उन लोग सब गलत है, यहाँ पर हम लोग